तो हम आ चुके हैं आज खमतारा स्थित पेट्रोल पंप, नवनिर्मित पेट्रोल पंप, जहाँ पे काम चल रहा है। और ये जो बैठे हैं यहाँ पेट्रोल पंप के मालिक देख सकते हैं। और यहाँ पे काम चल रहा है टैंक का। अब इतना सुपर काम है। 49 HP मशीन के साथ महिंद्रा 275 ट्रैक्टर देख सकते हैं। कितना नज़दीक से दिखा रहा हूँ मैं आपको टैंक के विषय में। टैंक का साइज ऐसा कुछ रहता है, देख सकते हैं। ये वर्क है इसका पेट्रोल पंप का, तो देख सकते हैं यहाँ से टैंक का काम चलता है इसमें। ये ड्राइवर है।